इसमें पहले जो है ना वो तुलसी के पत्ते वॉश कर लेंगे। वॉश करके उसको इसमें रख देंगे। देखिए ये हमने तुलसी के पत्ते इसमें रख दिए। अब इसमें हमने 1 गिलास वाटर डाल दिया। एक और गिलास 2 गिलास वाटर डाल दिया हमने इसमें। इसके बाद हम 4 लौंग लौंग होते हैं, लौंग उस 4 लौंग हम इसमें वॉश करके डाल देंगे। 4 लौंग। फिर इसको हमने रख दिया चूल्हे पर। ये दालचीनी, लकड़ी हो तो लकड़ी, नहीं तो पाउडर। अब इसमें दालचीनी पाउडर या दालचीनी की टुकड़ी या साबुत दालचीनी, 1 साबुत दालचीनी या फिर थोड़ा सा दालचीनी पाउडर। अब हमने इसको बॉईल होने के लिए रख दिया है। जो हमने 2 गिलास वाटर इसमें डाला था, जब ये 1 गिलास रह जाएगा तो हम चूल्हा बंद कर देंगे और फिर इसको छान के पी लेंगे, जिस तरह हम टी पीते हैं वैसे।